स्वच्छता अभियानाचे सर्वत्र वाजल्याचे दिसून आपल्या मागण्या घेऊन धारणेतील स्वच्छता कर्मचाऱ्यांनी काम बंद आंदोलन सुरू केले होते अनेक नागरिकांना कचरा घाणीचा सामना करावा लागला होता आता मात्र कंत्राटदाराने आश्वासन दिल्याने कामाला पूर्ववत सुरुवात केली आहे पण खरंच आपल्या मागण्यांकरिता नागरिकांच्या आरोग्याशी खेळणे हे योग्य आहे का असा सवाल आता उपस्थित होत आहे धारणी येथील नगरपंचायत कार्यालयाअंतर्गत साफसफाईमध्ये काही अडचणी निर्माण झाल्याने साफसफाई कर्मचाऱ्यांनी काम बंद केले होते मात्र संबंधित ठेकेदाराने कर्मचारी यांच्या समस्या जाणून आश्वासन दिल्याने पुन्हा धारणी शहरामध्ये साफसफाईच्या कामाला सुरुवात झाली एवढेच नव्हे तर प्रत्येक वार्डातील साफसफाईसह कचरा गोळा करण्याचे काम सुरू झाल्याने नागरिकांमध्ये आनंदी वातावरण आहे मात्र आपल्या मागण्या घेऊन आपल्याच कर्तव्यावर हजर न होता नागरिकांच्या आरोग्याशी खेळणे हे कितपत योग्य आहे एकीकडे प्रशासन राज असताना शहरात मनमानी स्वच्छताविषयी मनमानी कारभार सुरू आहे कुठे स्वच्छता केली जाते कुठे थातूरमातूर लक्ष देऊन काम फत्ते केलं जातं हजर कमी मात्र रजिस्टरवर कर्मचाऱ्यांच्या नावाची मोठी संख्येत नोंद असा पराक्रम अनेक शहरी ग्रामीण स्वच्छता कंत्राटदार करीत असल्याचे चित्र दिसून येत आहे धारणी शहरात सुद्धा खरच दिलेला नियम अटीनुसार स्वच्छता अभियान राबविले जाते का याचे उत्तर अद्याप स्पष्ट होऊ शकले नाही सृष्टी इंटरप्राइजेसचा जो घन कचरे काम धारणी नगरपालिक पंचायत के माध्यम प्रतिनिधित्व करता कुछ मजदूरों ने अभी तेरह तारीख से काम बंद आंदोलन कर रहा है वो मजदूरों का कहना है कि हम दो से काम करें दो हज़ार बाईस से फिफ्टी इंटरप्राइजेस को काम नहीं मिला है दो हज़ार बाईस को उत्तराधिकारी को काम मिला था जो मजदूर लेबर के नाम से उनका एग्रीमेंट था और फिफ्टी इंटरप्राइजेस को घन कचरे का टन के हिसाब से जो कचरा उठता वो हिसाब से काम है मजदूरों को परमानेंट रखने का कोई नियम नहीं है कुछ मजदूर इसमें के आड़ी पाड़ी से आते थे उनका पेमेंट रुका है वो हम देने को तैयार हैं और ई का जो विषय वो बता रहे हैं ई के उन्होंने कागजात अभी बीस दिन पहले वो भी कुछ लोगों ने दिए है और वो भी वसीम बेग नाम का जो हमारा सुपरवाइजर था उसके माध्यम से दिया वो काम उसका था उनने करा नहीं इस वजह से और उसने वसीम ने इनके जो छह मजदूरों से वो ई का का रजिस्ट्रेशन करने के पंद्रह पंद्रह सौ रुपए लिया एक मजदूर के दस हजार रूपये पगार के लिए लिया है ये तकरार उनकी आई और ये वजह से उसको हटाने वाले थे तो ये हटाने को नहीं होगा और ई के पैसे के वजह से उनसे एक लाख रुपए इंटरप्राइज हमारी कंपनी से उधार के माध्यम से लिया और ये बोला कि जब ई भरने की बात आएगी जब मैं वापस दे दूंगा अब वो ई भरने का जो हम, इनके पैसे कुछ लोगों के जो पैसे कटे हैं वो भरना है वो पैसे उससे मांगे इसके लिए उन्हें बखेड़ा खड़ा करा हुआ है बाकी कोई विषय नहीं है और इन इनके हमारा इनके साथ में कोई एग्रीमेंट नहीं है ना ही कोई वर्क ऑर्डर दी गई है इसमें कि कुछ मजदूर कभी आते कभी नहीं आते और तलाश देते थे दे, कभी नगर पंचायत के कर्मचारियों ने कुछ काम बताया तो उनको बताना उन उनकी सुनना नहीं नगर पंचायत और गांव के कुछ नालियाँ होती वो लोग तकरार करेंगे तो उनको बोलेंगे नहीं क्या वो बोलो धम क्या देते हैं हम काम पे से बंद हो जाएंगे इन पे इनको काम पे से किसी ने बंद नहीं करा ये स्वयं होके प्रेशर करने के लिए वसीम बेग के माध्यम से ये प्रेशर बना रहे हैं और हम इनका पेमेंट देने को पहले भी तैयार थे सीओ साहब के सामने जब बात हुई माननीय यहाँ के स्थानीय आमदार राजकुमार पटेल इनके सामने भी बात हुई उन्होंने पेमेंट देने का बोला और वो हम देने को तैयार हैं